शुभ सकाळ आज 31 जुलाई गुरुवार चलतु जानिबा देश विदेशर 30टी बड़ खबर मात्र 10 मिनिट रे। जदि एपर्यंत आपण माने वीडियो को लाइक करि नाहंती वीडियो को लाइक करि चैनल को सब्सक्राइब करि कमेंट माध्यम रे जणांतु आपण माने आम वीडियो केउ जिल्लारू देखुचंती। आजिर खबर आसंता 1 रु 11 जाए राज्य रे चलिबो आस बुली जिबा अंगनवाड़ी कार्यक्रम। एने सूचना देले उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिडा। अभिभावक और साधारण लोक अंगनवाड़ी केन्द्र जाई स्थिति परखिबे। सेमानंक मतामत को नै अंगनवाड़ी भित्तिभूमि आहुरी सुदृढ़ कराजिबो बोली उपमुख्यमंत्री कहिसंती। असम आप जरिया रे विभिन्न विषय रे फीडबैक देई परिबे साधारण लोके। प्रकाश थाउ कि अंगनवाड़ी को सशक्त करबाकू स्वतंत्र आप असम लॉन्च करा जाइछि। एही आप माध्यम रे समस्त कार्य करिवे अंगनवाड़ी कर्मी। आप द्वारा साधारण लोक एवं अभिभावक फीडबैक देई परिबे। परवर्ती खबर ओडिशा टीचर इलिजिबिलिटी टेस्ट बा ओटीईटी प्रश्नपत्र लीक मामलें ओडिशा पुलिस क्राइम ब्रांच 6 जन अभियुक्त को गिरफ्त करिछि। प्रेसमिट रे एने सूचना देले क्राइम ब्रांच डीजी। डाटा एंट्री ऑपरेटर जरिया रे लीक होइथिबा जना पड़िछि। गिरफ अभियुक्त माने हेले जीतन महारणा, विजय कुमार मिश्र, सनातन बिशोई, रामजी प्रसाद गुप्ता, अजय कुमार साहू और जयंत कुमार राउत। ओटीईटी प्रश्न लीक मामलें 6 जन अभियुक्त को गिरफ नहीं क्राइम ब्रांच डीजी सांबादिक सम्मेलन में सूचना देइछंती। से कहिछंती डाटा एंट्री ऑपरेटर जरिया रे प्रश्नपत्र लीक होइछि। बोर्ड डाटा एंट्री ऑपरेटर जीतन महारणा एथिरे संपृक्ति रहिछि। तांको अकाउंट को 2,40,000 जिबार प्रमाण मिलिछि। एही प्रश्नपत्र लीक बालेश्वर रु कोरापुट पर्यंत व्यापीछि। परवर्ती खबर सिंगल यूज प्लास्टिक मना। सरकारी ऑफिस रे सिंगल यूज प्लास्टिक व्यवहार उपरे लागिला कटकणा। एणिकी सरकारी ऑफिस रे समस्त प्रकार सिंगल यूज प्लास्टिक ब्यान निर्देश। एने जंगल परिवेश अतिरिक्त मुख्य सचिव को सबु विभाग सचिवों चिठी। सरकारी बैठक सभा समिति रे प्लास्टिक जरी लागिथिबा फूल तोड़ा को ना, प्लास्टिक उपहार, प्लास्टिक खाद्य पुडिया प्लेट व्यवहार उपरे मध्य लागिला कटकणा। परवर्ती खबर आरआई अमीन परीक्षा हेला बातिल। नुआ विज्ञप्ति प्रकाश पाइबा परे परीक्षा आउ थरे कराजिबो बोली निर्देश होइछि। 2895 पदवी खाली थिला। 5 लाख रु ऊर्ध्व पिला परीक्षा देबा पई आवेदन करिथिले। सेथिरु 2,93,000 परीक्षा देइथिले। परीक्षा रे अनियमितता नै परीक्षार्थी माने अभियोग आनिबा परे OSSC पक्षरु समस्त परीक्षार्थी को मुख्य परीक्षा को उत्तीर्ण करा जाइथिला। एहा परे किछि परीक्षार्थी हाईकोर्ट को द्वारस्थ होइथिले। सरकारी नियुक्ति विज्ञप्ति अनुଯାयी धारा 10 को यह उल्लंघन करुछि बोली कोर्ट रे अभियोग होइथिला। परवर्ती खबर जुलाई 30 भारत एवं समग्र विश्व पाई एक ऐतिहासिक दिन होइगला। नासा एवं ISRO रो मिलित प्रकल्प निसार बा नासा ISRO सिंथेटिक आपर्चर राडार सैटेलाइट रो सफल उत्क्षेपण होइछि। GSLV F-16 जरिया रे महाकाश पठागला। निसार एही उत्क्षेपण संध्या 5:40 रे आंध्र प्रदेश रो श्रीहरिकोटार सतीश धावन महाकाश केन्द्र रु करा जाइथिला। जहाकू भारतर महाकाश विज्ञान रे एक बड़ सफलता भावरे देखा जाउछि। एहार उद्देश्य हेउछि पृथ्वी पृष्ठ को अति निकट रु पर्यवेक्षण करिबा, जहा द्वारा आम पृथ्वी रे घटुथिबा जटिल प्रक्रिया गुडी को बुझी हेबो। एही उपग्रह जंगल रे परिवर्तन, बरफ चादर भांगिबा, समुद्र स्तर वृद्धि, भूतल जल ह्रास एवं प्राकृतिक विपर्यय भली परिस्थिति उपरे नजर रखिबो। परवर्ती खबर भारत उपरे अमेरिकार राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को टारिफ बम। से भारत उपरे लगाइछंती 25% टारिफ। अगस्ट 1 तारिख रु भारत उपरे 25% टारिफ लागू हेबो। एने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल रे एक पोस्ट रे से लिखिछंती। ट्रंप लिखिछंती, मने रख भारत आमर बंधु, किंतु गत किछि वर्ष मध्यरे आमे तांको सहित तुलनात्मक भावरे कम वाणिज्य करिछु। रूस सह भारत लगातार वाणिज्य कारबार बढ़ाइबारे लागिछि। ए सबु किछि ठीक नुहे। तेणु अगस्ट 1 तारिख रु भारत को 25% शुल्क एवं एहा बाद जोरिमाना देबाकू पड़िबो।
परवर्ती खबर मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी, राजस्व और विपर्यय परिचालना मंत्री सुरेश पुजारी, उच्च शिक्षा मंत्री श्री सूरज सूर्यवंशी और स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर डीके सिंह आकाशमार्गरू बन्यांचल परिदर्शन करथिले। तीनोटी बन्या प्रभावित जिला बुली देखिथिले। एहा परे मुख्यमंत्री बन्या क्षयक्षति नहीं रिपोर्ट प्रकाश करिसेंती। तीनोटी जिलार 8टी ब्लॉक प्रभावित होइथिबा नहीं मुख्यमंत्री कहिसेंती। बालेश्वर जिला प्रभावित, बालेश्वर जिलार 4टी ब्लॉक प्रभावित होइछि। बस्ता, बालियापाड़, भोगराई, जलेश्वर प्रभावित होइछि। भद्रक जिलार धामनगर और भंडारीपोखरी ब्लॉक प्रभावित होइछि। जाजपुर, एही जिलार जाजपुर और दशरथपुर ब्लॉक प्रभावित। मोट 81टी गाँ 30,000 लोके क्षति सहिचंती। केउंझर जिला विशेष प्रभावित होई नाही बोली मुख्यमंत्री कहिसंती। दियाजिबो क्षतिपूरण 10,000 लोकंकु 2 बेला रंधा खाद्य जोगाई दिया जाउछि। जेउ सबु स्थान रे लोकंको घर क्षति होइछि क्षतिपूरण दियाजिबो। जीरो काजुआलिटी को सरकार गुरुत्व देउछंती एवं वर्तमान बन्या स्थिति संपूर्ण नियंत्रण भितर रहिछि बोली मोहन माझी कहिसंती। परवर्ती खबर राज्य मुख्य शासन सचिव मनोज आहूजा बुधवार आहूत सीडीपीओ सम्मेलन में जोगदे किछि परामर्श देइछंती। सचिव कहिछंती ग्राउंड रे अधिकारी मध्य समन्वयर अभाव रहुछि। सबु विभाग सह समन्वय रक्षा करी ग्राउंड रे काम करिबा उचित। से आहुरी मध्य कहिछंती ग्राउंड रे जहा किछि समस्या अछि ताकू आम दृष्टिगोचर को आनंतु। से संपर्क रे सठिक रिपोर्ट करंतु। राज्यर समस्त स्कूल और अंगनवाड़ी को सशक्त करिबार अछि। तेणु जहाँ आवश्यकता रहुछि प्रस्ताव दियंतु बोली मुख्य शासन सचिव आह्वान देइछंती। परवर्ती खबर स्थगित हैला बहु प्रसिद्ध अमरनाथ यात्रा, जहाकु नै भक्तंग मनरे अनेक द्वंद्व। पुणी केबेठारु आरंभ हेबो अमरनाथ यात्रा, काहेकि बंद हैला यात्रा, एमिति अनेक किछि। तेबे प्रकृत कथा हेउछि काश्मीर रे प्रबल वर्षा जोगु कर्तृपक्ष बुधवार पहलगाम एवं बालताल उभय रूट रे अमरनाथ यात्रा को स्थगित रखिछंती। परवर्ती खबर सुभद्रा टंका पाई आवेदन करी अयोग्य घोषित होइथिबा 60 वर्षरू ऊर्ध्व महिला पाइबे भत्ता। सेमानंकु आउ भत्ता पाई आवेदन करिबाकू पड़िबनी, कारण सेमानंको ना सीधासळक विभाग एसएसईपीडी को पठाई देइछि। एनै खोद उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिडा घोषणा करिसंती। आसंता अगस्ट 9 तारिख रे आसीबो सुभद्रा किस्ती। एहा परे पुणी थरे खोलिबो सुभद्रा पोर्टाल। एथर 2 लाख हिताधिकारी को रिजेक्ट करा जाइछि। प्रथम किस्ती नेला परे किए आईटी रिटर्न करिछि, किए गाड़ी किणी देइछि एवं कहार 5 एकर जमी थिबा कारणरू सेमानंकु बाद दिया जाइछि। अगस्ट 9 परे पोर्टाल खोलिबा परे पुणी थरे सर्वे हेबो। 2 लाख बाद पड़िथिबा हिताधिकारी को जोड़िबा पाई आउ थरे सर्वे हेबो। 21 वर्ष होइथिले युवती महिला नुआ करी आवेदन करि परिबे। परवर्ती खबर आईन और पूर्त विभाग मंत्री पृथ्वीराज हरिचंदन मंगलवार एक बड़ सूचना देइछंती। पूर्त विभाग कार्य रे एआई आधारित सॉफ्टवेयर व्यवहार कराजिबो बोली मंत्री प्रकाश करिसंती। एपरिकी टेंडर मैनेजमेंट प्रक्रिया संपूर्ण एआई आधारित हेबो। पूर्त विभाग टेंडर मैनेजमेंट को ऑनलाइन रे करिबो। पूर्वरु जेउ काम 2 मास लागुथिला एबे गोटिए सप्ताह रे हेबो। एनै ऑनलाइन एप्लिकेशन काम आरंभ होई जाइछि बोली मंत्री कहिसंती। परवर्ती खबर छात्र छात्री मानक स्कूल बस्तानी बोझ दिनकु दिन बढ़ी चलीथिबारु उद्योग प्रकाश पाइछि। पूर्वरु एनै कटकणा थिले मध्य अनेक स्कूल एहाकु मानु नथिबा नै अभियोग होई आसुछि। एहाकु नै सर्वशिक्षा अभियान पक्षरु पुणी थरे निर्देशनामा जारी करा जाइछि। छात्र छात्री माने सेमानक ओजनर 10% रु कम ओजनर स्कूल बैग नेबे बोली निर्देशनामा रे स्पष्ट करा जाइछि। उदाहरण स्वरूप 30 किलो ओजनर छात्र छात्री माने 3 किलो रु कम ओजनर स्कूल बैग नेबे। सर्वशिक्षा अभियान जिला प्रकल्प संयोजक नित्यानंद बारिक ए संपर्कित निर्देशनामा जिलार समस्त ब्लॉक शिक्षा अधिकारी को जारी करिसेंती। परवर्ती खबर अगस्ट 1 यूपीआई नियम रे बड़ परिवर्तन हेबाकू जाउछि। यूपीआई यूजर्स गोटे मासरे केवल 50 थर ही बालांस चेक करि परिबे। यूपीआई सर्भर सिस्टम रे ट्रैफिक नियंत्रण पाई एई भली नियम करा जाइछि। 50 थररू अधिक बालांस चेक कले एहा देखाइबो नाही। बारंबार बालांस चेक करिबा द्वारा यूपीआई ऐप सर्भर उपरे चाप पड़ी थाए। एहा द्वारा ट्रांजैक्शन धीमा होई जाई थाए। खाली सेतिक नुहे
ଆପଣଙ୍କ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର କେଉଁ ବ୍ୟାଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟ ସହ ଲିଙ୍କ ଅଛି ତାହା କେବଳ ଗୋଟିଏ ଦିନରେ 25 ଥର ହିଁ ଚେକ୍ କରିପାରିବେ। ଏହାଛଡ଼ା ଯଦି କୌଣସି ପେମେଣ୍ଟ ଅଟକି ରହିଥିବ ତେବେ ଏହାର ଷ୍ଟାଟସ୍ କେବଳ 3 ଥର ହିଁ ଚେକ୍ କରିପାରିବେ ୟୁଜର୍ସ। ଅତି କମ୍ରେ 90 ସେକେଣ୍ଡ ଅନ୍ତରାଳରେ ଅଟକି ରହିଥିବା ପେମେଣ୍ଟ ଷ୍ଟାଟସ୍ ଚେକ୍ କରିପାରିବେ। ପ୍ରତି ଖବର ୟୁନିକ୍ ଆଇଡେଣ୍ଟିଫିକେସନ୍ ଅଥରିଟି ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ବା UIDAI ଦେଶରେ ଶିଶୁଙ୍କ ଆଧାର ବାୟୋମେଟ୍ରିକ୍ ଡାଟା ଅପଡେଟ୍ ପାଇଁ ସ୍କୁଲ ସ୍ତରରେ ଏକ ଅଭିଯାନ ଆରମ୍ଭ କରିବାକୁ ଯୋଜନା କରିଛି। ସାରା ଦେଶରେ 5ରୁ 7 ବର୍ଷ ବୟସ ଥିବା 7 କୋଟି ଶିଶୁଙ୍କ ଆଙ୍ଗୁଠିର ଛାପ, ଆଖିର ସ୍କାନିଂ ଓ ଫଟୋ ଅପଡେଟ୍ କରାଯିବ। ଏହି କାର୍ଯ୍ୟ ସ୍କୁଲରେ ମାତାପିତାଙ୍କ ସହମତି ସହ କରାଯିବ ଓ ପ୍ରତି ଜିଲ୍ଲାକୁ UIDAI ବାୟୋମେଟ୍ରିକ୍ ମେସିନ୍ ପଠାଇବ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଦେଶ ଜୁଡ଼ି ଶିଶୁଙ୍କ ଆଧାର ତଥ୍ୟ ସଠିକ୍ ଭାବେ ଅପଡେଟ୍ ହେବ ଓ ତାଙ୍କୁ ସ୍କୁଲ ନାମ ଲେଖା, ସ୍କଲାରସିପ୍ ବା ସରକାରୀ ଯୋଜନା ଉପରେ ଲାଭ ମିଳିବାରେ ସହଯୋଗ ମିଳିବ। 5 ବର୍ଷର କମ୍ ଶିଶୁଙ୍କ ବିନା ବାୟୋମେଟ୍ରିକ୍ ଆଧାର ଦିଆଯାଏ। ତେଣୁ 5 ବର୍ଷ ପରେ ତାହା ଅପଡେଟ୍ ନ କଲେ ଆଧାର ନିଷ୍କ୍ରିୟ ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି। ଅଭିଯାନ 2 ମାର୍ଚ୍ଚ ମଧ୍ୟରେ ଆରମ୍ଭ ହେବ ବୋଲି ସୂଚନା ମିଳିଛି। ଏଥିରେ 5ରୁ 7 ବର୍ଷର ଶିଶୁଙ୍କ ଲାଗି ସେବା ମାଗଣା ହେବ ଏବଂ 7 ବର୍ଷ ଉପରେ ଥିବା ଶିଶୁଙ୍କୁ 100 ଟଙ୍କା ଚାର୍ଜ ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ। 15 ବର୍ଷରେ ଆଉ ଥରେ ଆଧାର ଅପଡେଟ୍ କରିବା ଆବଶ୍ୟକ ହେବ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳର ଗମନାଗମନ ବିକାଶ ପାଇଁ ବଡ଼ ପଦକ୍ଷେପ ନେଇଛି। ପଞ୍ଚାୟତ ଓ ବ୍ଲକକୁ ସଂଯୋଗ କରୁଥିବା ରାସ୍ତାଗୁଡ଼ିକୁ ପିଚୁ କରାଯିବ। ଯେଉଁ ରାସ୍ତା ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନବୀକରଣ ହୋଇନାହିଁ ସେଗୁଡ଼ିକର କାମ ତୁରନ୍ତ ଆରମ୍ଭ ହେବ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ବିଧାନସଭା ମଣ୍ଡଳୀକୁ 2ଟି ଆର୍ଥିକ ବର୍ଷ ପାଇଁ 2 କୋଟି ଟଙ୍କା ଅନୁମୋଦନ ମିଳିଛି ଓ ଏହି ଯୋଜନାରେ 142 ମଣ୍ଡଳୀ ଲାଭାନ୍ୱିତ ହେବେ। ପ୍ରଥମ ବର୍ଷରେ ପ୍ରତି ମଣ୍ଡଳୀରେ 20ଟି ରାସ୍ତା ଉନ୍ନତ କରାଯିବ ଓ ଏହା ପାଇଁ ଗ୍ରାମ୍ୟ ଉନ୍ନୟନ ବିଭାଗ ନିମ୍ନତମ 5 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ଏଷ୍ଟିମେଟ୍ ତିଆରି କରିବାକୁ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇଛି। ଇଞ୍ଜିନିୟର ପ୍ଲାନ୍ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରି ଟେଣ୍ଡର ମାଧ୍ୟମରେ ଗୁଣବତ୍ତା ରଖି କାମ କରାଯିବ। ଯେଉଁ ରାସ୍ତା 5 ବର୍ଷ ରକ୍ଷଣାବେକ୍ଷଣ ଅବଧି ଅନ୍ତର୍ଗତ ସେଗୁଡ଼ିକ ଏଥିରେ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ ହେବ ନାହିଁ। ରାସ୍ତା ଚୟନରେ 50% ବିଧାୟକଙ୍କ ଓ 50% ଗ୍ରାମ୍ୟ ଉନ୍ନୟନ ବିଭାଗର ସୁପାରିଶ ପାଳନ ହେବ। ଏହି ଯୋଜନା ଦ୍ୱାରା ଗ୍ରାମ ଅଞ୍ଚଳରେ ଶିକ୍ଷା, ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ, ବ୍ଲକ ଓ ପଞ୍ଚାୟତ ଯାତାୟାତ ସୁବିଧା ବଢ଼ିବ ଓ ସାମାଜିକ ଏବଂ ଆର୍ଥିକ ବିକାଶ ଘଟିପାରିବ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ବାରମ୍ବାର ଚାଲାଣ କାଟିବା ପରେ ବି ମାନୁନାହାନ୍ତି ଗାଡ଼ି ଚାଳକ। ଚାଲାଣ ନ ଦେଇ ବେପରୁଆ ହୋଇ ଚଳାଉଛନ୍ତି ଗାଡ଼ି। ଏଣିକି ନିୟମ ଉଲ୍ଲଂଘନକାରୀ ଗାଡ଼ି ମାଲିକଙ୍କୁ ଆଉ ଛଡ଼ାଯିବନି। ଯେଉଁସବୁ ଗାଡ଼ିଗୁଡ଼ିକ ଉପରେ 5 ଥରରୁ ଅଧିକ VCR କଟାଯାଇଛି ସେମାନଙ୍କ ଗାଡ଼ି ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ ରଦ୍ଦ ହୋଇପାରେ। ରିପୋର୍ଟ ମୁତାବକ ବର୍ତ୍ତମାନ ରାଜ୍ୟରେ ଏହିଭଳି 10,000 ଗାଡ଼ି ରହିଛି ଯେଉଁମାନଙ୍କ ଉପରେ 5 ଥରରୁ ଅଧିକ VCR କଟାଯାଇଛି। ଏହି ଗାଡ଼ି ମାଲିକ VCR ଉପରେ ଜୋରିମାନା ଅର୍ଥ ନ ଭରିଲେ ସେମାନଙ୍କ ଗାଡ଼ି ପଞ୍ଜୀକରଣ ରଦ୍ଦ ହୋଇପାରେ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ମୋହନ ଚରଣ ମାଝୀଙ୍କର ଅଭିଯୋଗ ପ୍ରକୋଷ୍ଠର ଶୁଣାଣି ସମ୍ପର୍କରେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିଛନ୍ତି ଖଣି ଓ ପରିବହନ ମନ୍ତ୍ରୀ ବିଭୂତି ଭୂଷଣ ଜେନା। ସେ କହିଛନ୍ତି କାଲି 13ତମ ଅଭିଯୋଗ ଶୁଣାଣି ରହିଥିଲା। ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 11,516 ଅଭିଯୋଗ ମଧ୍ୟରୁ 10,502 ଅଭିଯୋଗର ସମାଧାନ ହୋଇଛି, ଅର୍ଥାତ୍ 91% ଅଭିଯୋଗ ସମାଧାନ ହୋଇଛି। ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ 48ଟି ଅଭିଯୋଗର ତର୍ଜମା କରି 53,50,000 ଟଙ୍କାର ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ଦେଇସାରିଛନ୍ତି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଘୋଷଣା ହେବ ବିଜେପି ରାଜ୍ୟ କମିଟି। କମିଟିରେ 10 ଜଣ ଉପସଭାପତି, 4 ଜଣ ସାଧାରଣ ସମ୍ପାଦକ, ଜଣେ ସାଧାରଣ ସମ୍ପାଦକ ବା ସଂଗଠନ, 10 ଜଣ ସମ୍ପାଦକ ଓ ଜଣେ କୋଷାଧ୍ୟକ୍ଷ ରହିବେ ବୋଲି ବିଶ୍ୱସ୍ତ ସୂତ୍ରରୁ ସୂଚନା ମିଳିଛି। କମିଟି ଯେକୌଣସି ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଘୋଷଣା ହୋଇପାରେ। 2 ଦିନ ହେବ ବିଜେପି ରାଜ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟରେ ମାରାଥନ ବୈଠକରୁ ଏହା ବାରି ହେଉଛି। ତେବେ କିଛି ଦଳୀୟ ନେତାଙ୍କ କହିବା ଅନୁସାରେ ପ୍ରଥମେ ରାଜ୍ୟ ବିଜେପିର ନୂଆ ଟିମ୍ ଘୋଷଣା କରାଯିବ। ଏଥିରେ 25% ନୂଆ ମୁହଁ ଓ 33% ମହିଳା ସ୍ଥାନ ପାଇବେ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ କିଛି ବୋର୍ଡ ଓ ନିଗମର ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ପଦ ଘୋଷଣା କରାଯିବ। ସରକାରୀ ଓକିଲଙ୍କ ତାଲିକା ବି ଜାରି ହେବ। କମିଶନ ପଦବୀ ବି ପୂରଣ ହେବ। ଶେଷରେ ମନ୍ତ୍ରିମଣ୍ଡଳ ସମ୍ପ୍ରସାରଣ ହେବ।
परवर्ती खबर ट्विन सिटी रे ट्राफिक संभाଳିबे छात्र छात्री सूचना देले पुलिस कमिशनर एस देवदत्त सिंह। आज 53 स्टूडेंट ट्राफिक वॉलंटियर कमिशनरेट पुलिस रे सामिल। समस्त स्टूडेंट वॉलंटियर को निर्दिष्ट पोशाक सह टोपी दिया जाइछि। स्टूडेंट को योगदान बड़ सहायक हेबो कहिले एस देवदत्त सिंह। स्टूडेंट को योगदान ट्राफिक व्यवस्था को आहुरी मजबूत करिवो। परवर्ती खबर आउ मात्र 2 दिनर अपेक्षा खाता को आसिबो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना बा पीएम किसान रो 20तम किस्ती। एने बड़ घोषणा कले सरकार। तेबे वाराणसी चाषी अकाउंट को टंका पठाइबे प्रधानमंत्री मोदी। 9 कोटी 70 लक्ष चाषी अकाउंट को जीवो 20,500 कोटी टंका। समस्त चाषी मनरे प्रश्न उठुछि परवर्ती किस्ती केबे आसिबो। अन्य पक्षरे केंद्र सरकार योजनार 20तम किस्ती 2000 टंका अगस्ट 2 तारिख रे चाषी अकाउंट को पठाइबे बोली घोषणा करिसेंती। रक्षा बंधन पूर्वरु यह सरकारंकर बड़ उपहार हेबो। समस्ते परवर्ती किस्ती जारी हेबा पई अपेक्षा करिसेंती। प्राय 10 कोटी चाषी एही किस्तीर लाभ पाइबे। एबे चाषी मानक मध्यरे ई केवाईसी करिबा पई एक दौड़ आरंभ होईछि। ई केवाईसी करिबा मात्रे पूर्वरु पड़ी रहिथिबा किस्ती मध्य अकाउंट को आसी जिवो। जदि कोनोसी कारणरु आपण ई केवाईसी करिनाहांती तेबे विलंब करंतु। भिडियोटी शेष पर्यंत देखिथिबारु धन्यवाद। जदि ए पर्यंत आपण माने भिडियोटी को लाइक करिनाहांती भिडियोटी को लाइक करि दियंतु, चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु, कमेंट माध्यम रे जानतु आपण मानकु आम भिडियो केमति लागिछि।